हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल आर एन ब्लॉग्स। तो गैस सब कैसे हो? सब अच्छे और हैप्पी नवरात्रा गैस। और जल्दी दीपावली भी आने वाली है, तो इन दिनों जैसे कि वेबसाइट्स पे काफ़ी अच्छी अच्छी सेल चल रही है, अमेज़ोन पे, फ्लिपकार्ट पे। तो फ्लिपकार्ट की सेल से मैंने भी अपने लिए कुछ ऑर्डर किया था। ये फ़ोन है Realme का 5, तो ये आज मुझे मिल गया है। तो इसकी अपन इस वीडियो के अंदर अनबॉक्सिंग करेंगे और जल्दी से इसको खोलते हैं और इसके फीचर्स देखते हैं और कैसा है ये फ़ोन। तो चलो जल्दी से खोलते हैं और देखते हैं। तो गाइस, जैसे कि इन दिनों फ्लिपकार्ट पे बहुत ही अच्छी अच्छी सेल चल रही है, तो आप भी देर नहीं करें। शायद ये मेरा वीडियो जब तक अपलोड होगा सेल ख़त्म हो चुकी होगी। ये मैंने फर्स्ट दिन ही सेल के ऑर्डर कर लिया था और एक्चुअली मैं क्या प्राइम मेंबर हूँ, तो मेरे लिए सेल थोड़ा 1-2 घंटे जल्दी खुल जाती है फ्लिपकार्ट का प्लस मेंबर, सॉरी। तो ये इसका बॉक्स है गाइस। तो इस बॉक्स के अंदर लिखा हुआ है Realme 5 और 5 mAh बैटरी, क्वांटम कैमरा, और ये इसके अंदर इसका ये डेयर टू लीप लिखा हुआ है। एंड गाइस बैक साइड में इसकी डिटेल्स है सारी। Realme 5 एंड इसके अंदर कलर है क्रिस्टल ब्लू एंड मोबाइल, और ये सब इसके बारे में है गाइस। तो साइड में इसके कैमरा और इसके फीचर्स के बारे में लिखा हुआ है और मैक्सिमम रिटेल प्राइस लिखी हुई है 11,999। तो इसको अपन जल्दी से खोलते हैं और दिखने में कलर अच्छा लग रहा है, तो चलो इसको खोलते हैं। ये खुल गया। तो गाइस ये है 4GB क्रिस्टल ब्लू 64GB, 4GB रैम है इसकी और क्रिस्टल ब्लू 64GB है। तो इसको अपन जल्दी से खोलते हैं। तो गाइस ये इसका लेबल हट गया और अब इसके अंदर ये बॉक्स खुलता है। तो गाइस ये है इसका हे वेलकम टू Realme फैमिली, एंड ये इसके साथ आया है। तो सबसे ऊपर इसके अंदर है बेसिक पेपर जो इस फ़ोन के बारे में बताते हैं अपन को। ये सब इसके पेपर्स हैं, Realme क्विक गाइड एंड इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन गाइड। तो इनको अपन फ़िलहाल रखते हैं साइड में। और ये क्या है इसके प्रोटेक्ट कवर, जो काफ़ी ठीक है, अच्छा है। तो इसको भी अपन रखते हैं साइड में। तो गाइस ये है फ़ोन। तो ये इसका फ़ोन है, इसको साइड पे रखते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या है। कुछ नहीं। तो गाइस इसमें है ये चार्जर, 10 वॉट आउटपुट वाला चार्जर है ये, और इसके अंदर है चार्जर केबल। और गाइस इसके अंदर है ये USB केबल टू माइक्रो USB केबल, और इसके अंदर है ये सिम ट्रैप टूल, जिससे अपन सिम निकाल कर सकते हैं। और तो कुछ नहीं है गाइस इसके अंदर। तो अपन फाइनली फ़ोन को लेते हैं हाथ में जल्दी से, एंड इसको अपन फ़ोन को करते हैं बूट। पहले तो इसको हटाते हैं, जल्दी से इसको खोलते हैं। ये खुल गया फ़ोन। तो गाइस ये इसका ये कलर पीछे से क्या लग रहा है, वाओ गाइस, डायमंड कलर। तो इसको अपन जल्दी से करते हैं बूट। जब तक ये जल्दी से चालू होता है गाइस, आप इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए अपने दोस्तों के साथ और ज़्यादा से ज़्यादा अपना प्यार दिखाइए। तो इसके साइड की बात करें तो इसमें है साइड में ये पावर ऑन ऑफ का बटन इधर की साइड, और गाइस इधर है वॉल्यूम ज़्यादा कम करने की ये फीचर्स, और ऊपर की साइड कुछ नहीं। नीचे की साइड है इसके हेडफोन जैक एंड ये माइक है, और ये USB माइक्रो USB पोर्ट और ये स्पीकर। तो
तो गाइस इसके बैक साइड जो है वो बहुत ही प्यारा है, इस फ़ोन का डायमंड कट के साथ इतना प्यारा लग रहा है। और साथ में जो कैमरे हैं इसके, ये जो प्राइम कैमरा है 12 मेगापिक्सल f1.8 एपर्चर वाला प्राइम कैमरा है। और ये जो सेकंड कैमरा है गाइस ये है 8 मेगापिक्सल f2.25 एपर्चर वाला अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा है। और थर्ड कैमरा है गाइस 2 मेगापिक्सल f2.5 एपर्चर वाला अल्ट्रा माइक्रो मोड कैमरा। और जो लास्ट है 2 मेगापिक्सल डीप सेंस के लिए है ये कैमरा। और इसके साथ में है गाइस ये फ्लैश लाइट, और यहाँ पे दे रखी है ब्रांडिंग रियलमी की लोगो की। और ये फिंगरप्रिंट सेंसर है गाइस। और जैसे कि आप देख रहे हो गाइस ये फ़ोन चालू हो गया है। और ये सामने की जो इसकी डिस्प्ले है ये है 6.5 HD डिस्प्ले, और ये छोटे नोज़ के साथ आता है जिसमें 13 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा है। और ये जो डिस्प्ले है गाइस ये कॉर्नर गोरिल्ला 3 की प्रोटेक्शन के साथ आती है डिस्प्ले। तो गाइस करते हैं इसके सॉफ्टवेयर के बारे में बात। तो गाइस काफ़ी अच्छा सॉफ्टवेयर मिलने वाला है, जैसे कि ये फ़ोन चलता है बेसिक कलर OS 6 पे, UI एंड्रॉयड 9 पे चलता है गाइस। और ये फ़ोन को सॉफ्टवेयर क्वाड कोर स्नैपड्रैगन 665 क्वाड 2 गीगाहर्ट्ज़ प्रोसेसर पे, काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है इसका। और इसके अंदर रैम है 4 GB। और गाइस ये 3 उसके अंदर आता है वेरिएंट के अंदर, ये 3 GB 4 GB रैम और 6 GB रैम, जो कि अपन को देते हैं 32 और 64 और 128 GB की स्टोरेज। इस फ़ोन की जो बैटरी है वो है 5000 mAh की, जो कि आती है बहुत सारे मल्टी प्रोटेक्शन के साथ, ताकि अपन उस बैटरी को अच्छे से सेव कर सके। इसकी प्रोटेक्शन की बात करें तो इसके अंदर फेस लॉक, फिंगर लॉक काफ़ी अच्छा है। तो गाइस करते हैं इसके कैमरे की बात। तो ये अपन ने कैमरा खोला, जैसे कि आप देख रहे हैं इसकी काफ़ी अच्छा कैमरा है ये इसका सेकंड कैमरा, ये 5th कैमरा इंटू 5th जूम है ये जो। और इसके अंदर गाइस काफ़ी सारे नाइट्स के पैनोमा, एक्सट्रीम टाइम लैप्स, स्लो मोशन, काफ़ी सारे मोड्स है। और ये ब्यूटी फेस और आप काफ़ी सारी चीज़ें इसमें HDR। और ये बहुत अच्छा कैमरा लगा मेरे को इसके। और ये मैंने काफ़ी सेल्फीज डाली है, बाकी आप एक बार चेक कीजिए और देखिए कैसी लगती है इसकी फ़ोटोज़ है नाइट में, दिन में। इस फ़ोन की जो अच्छी बात है गाइस वो इसकी डिज़ाइन, जो मुझे काफ़ी अच्छी लगी गाइस। और इसका कैमरा जो कि क्वाड कोर कैमरा है, 4 कैमरे हैं इसके अंदर। और 4 क्या, मेरी मानो तो एक 4 तो पीछे है, एक आगे 5 कैमरे हैं। और गाइस ये है और एक इसकी बैटरी जो काफ़ी अच्छी लगी मुझे। जो इसकी बैटरी है वो काफ़ी ही अच्छी है, बहुत बड़ी 5000 mAh की। और इसका जो स्नैपड्रैगन 665 पे जो ये चलता है, कुल मिला के गाइस ये वैल्यू ऑफ मनी है। जो मुझे सेल में पड़ा है लगभग ये 10,000 रुपये का। ये वैसे है 4 GB रैम वाला है, जो आप वैसे लोगे तो यह 3 वेरिएंट में आते हैं। 3 GB रैम जो कि 32 GB स्टोरेज के साथ आता है 10,000 का, और 4 GB रैम जो कि 64 GB स्टोरेज के साथ आता है लगभग 11,000 का। एंड गाइस एक है 6 GB रैम के साथ जो है 128 GB स्टोरेज, जो आता है लगभग 12,000 का। तो गाइस ये था आज का वीडियो मेरी इस फ़ोन के अनबॉक्सिंग के बारे में। तो गाइस मेरे तरफ से तो ये फ़ोन अच्छा है, बाकी मैं कुछ नहीं कह सकता, ये आपके ऊपर है, आपको कैसा लगता है। मुझे तो ये फ़ोन अच्छा लगा। तो गाइस ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, अपना प्यार दिखाइए। और जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हैप्पी नवरात्रा, गुड बाय, टेक केयर, लव यू।